हाँ। देखो पंखा है लाल वाविल। अबे मीजान भूकंप आ रहा। पापा वाल गाना बज रहा है क्या? गाड़ी की आवाज आ रही है। हाँ यार बज तो रहा है, सुनाई दे रहा। रुको देख के आते हैं। कुछ काम से मैं यहाँ भूकंप आ रहा, बाहर कोई गाने सुन रहा है। और खड़ा, दिल के अंदर था शोर बड़ा, बाहर गली में सन्नाटा।